दोस्तों, इस सुनसान से रेगिस्तान में ये बूढ़ा आदमी इस साधु को एक चमचमाता हुआ बॉक्स देता है और कहता है कि इस बॉक्स को कहीं दूर तारों के संग्रह में जहाँ पे इंसानों का अस्तित्व ना हो वहाँ पे खोलना है। जिसके बाद वो साधु निकल जाता है। उस साधु को इस रास्ते में बहुत सारी कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है, लेकिन वो सारी कठिनाइयों का सामना करते हुए जाता है। लेकिन दोस्तों, आपको क्या लगता है कि उस बॉक्स में क्या होगा? और फिर वो साधु कई महीनों के कठिन समय के बाद अपने तारों के संग्रह में पहुंच जाता है, जहाँ पे अचानक से एक बड़ा सा तूफान आता है, लेकिन वो उसे भी पार कर देता है। और तारों के संग्रह के बीच में पहुंचने के बाद वो साधु उस जादुई डब्बे को खोल देता है, जिसके बाद उस डब्बे में से एक जादुई रोशनी निकलती है और उस साधु के अंदर घुस जाती है। जिसके बाद वो साधु एक बड़ा सा पेड़ बन जाता है, जिसमें से इंसान जैसे बच्चे निकलने लगते हैं।